नमस्ते, गुड मॉर्निंग ऑल। वेल, डे 2 बिगिंस। दिन चालू होता है हमारा विद फीडिंग द बेटा। तो लेट मी शो यू वेयर इज द बेटा अगेन एट हिज फेवरेट पोजीशन। दिस इज वेयर ही सिट्स। ये यहीं बैठता है जब इसे खाना दिया जाता है एंड ही इज एक्सट्रीमली वेल ट्रेन्ड। तो खाना देने के टाइम के अंदर आई विल शो यू हाउ एग्जैक्टली द प्रोसीजर वर्क्स and what exactly we feed him. He is currently on a gluten-free diet, so he is mostly eating oats with his health supplements इसके include करते हैं some bone supplements, some gut supplements and so on and so forth. इसके food के अंदर already there is pumpkin puree that is already mixed for him because he loves pumpkin. So let's get started. तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ही कीप्स वेटिंग पेशेंटली फॉर हिज फूड। ही टेक्स हिज फूड ओनली ऑन क्यू ऑन कमांड। तो इसको इतना हमने ट्रेन किया हुआ था बिकॉज ही इज़ अ फर्स्ट पेट। तो मैक्सिमम जितना हम इसको सिखा सकते थे फॉर गेटिंग अ बेटर लाइफ फॉर हिम एंड फॉर अस, हमने वो किया। एंड नाउ आई विल टेल हिम टू टेक इट। क्लीवर, स्टैंड। गुड बॉय, टेक इट। बॉय इज ऑलरेडी हमारी लिफ्ट भी आ चुकी है। Here we go. Cleaver, ready? Ready for walking? Yay! Good boy. हेलो फ्रेंड्स, तो हम अब निकल पड़े हैं अपनी मॉर्निंग स्ट्रोल के लिए, जिसके अंदर क्लीवर हल्का होगा, थोड़ा घूमेगा, सूंघेगा। इट टेक्स अबाउट 30 minutes to 40 minutes for the walk to happen. ओके, सो आप देख सकते हैं अब हम नीचे आ गए हैं। वी आर आउट फॉर अ मॉर्निंग वॉक। ब्यूटिफुल वेदर ऑल दो पोल्यूटेड। और ये रहा हमारा प्यारा क्लीवर, आराम से सूंघता हुआ, enjoying the nature. He's become slow over the years because he has got a little bit of back issues. And see how beautiful this looks. आई सो विश कि असली सर्दी होती, पर ये इसमें इतना धुआं पोल्यूशन है। आप देख लीजिए हमारे आसपास का पीसफुल एरिया। आवर एरिया इज़ वेरी काम, वेरी पीसफुल, वेरी सीरीन। हमारी आराम से 30 से 40 मिनट की अच्छी वॉक हो जाती है यहाँ पे। एंड क्लीवर एन्जॉयज हिज वॉक्स। और ये देखिए, ये है क्लीवर का दोस्त, इसका नाम है हैप्पी। इज़ अ वेरी प्लेफुल बॉय and see how Cleaver is going to him. I don't let Cleaver jump much, that is why आप देख रहे हैं मैंने थोड़ा restrain किया हुआ। एक अच्छी walk का benefit यही होता है, जैसे आप देख सकते हैं, he is dozed off and this is what every pet parent should be able to achieve. कि they should be mentally and physically tired actually. Mental stimulation is extremely important, जो कि जब वो सूंघते हैं तो उनको mental stimulation मिलती है, and of course जब चल लेंगे तो फिजिकली टायर भी हो जाएंगे। आने के बाद क्लीवर हैड हिज शेयर ऑफ ट्रीट्स, जो वो खाता है हमेशा, एंड नाउ ही इज ऑफ। सो सी यू अगेन टुमारो, द ब्यूटिफुल यूट्यूब फैमिली। स्टे हैप्पी, स्टे ब्लेस्ड, एंड ऑफ कोर्स एज आई ऑलवेज से, स्टे पॉजिटिव। Whoopee! Yay! Good boy! Good boy, Cleaver, go on! Whoop! Whoop, whoop, whoop! Good boy! Oh, whoop! कहाँ गया ये? Oh, whoop, whoop, whoop!